दोस्तों जब सुबह-सुबह बाइक को स्टार्ट करके हम चलाते हैं और ब्रेक यूज़ करते हैं तो पीछे से चुचाहट जैसी आवाज़ आती है। तो वो कौन-सी आवाज़ है और उसके लिए क्या करना होगा आपको बताने वाले हैं। तो ये देखिए मैं बाइक को स्टार्ट करूँगा और मैंने गियर में लगाया। अब आगे भगाएँगे और ब्रेक दबाएँगे तो देखना कि आवाज़ करेगी। देखिए कुछ इस तरीके से आवाज़ आती है। इसका जो ब्रेक ड्रम होता है, ब्रेक शू, तो वही ये आवाज़ कर रही है। तो ख़त्म करने का तरीका मैं आपको बता दे रहा हूँ। अगर आपको चक्का नहीं खोलना और ऐसे ही ख़त्म करना चाहते हैं तो एक तरीका है कि आगे हम बढ़ेंगे और ब्रेक को दबाए रखेंगे। ये आवाज़ इसलिए करती है कि ड्रम जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा चिकनाहट हो जाती है और अंदर में जो है कुछ धूल वगैरह भी रहता है। तो वही जो है ब्रेक शू से फिसलता है जो कि आवाज़ करता है। इसे ख़त्म करने के लिए आपको बता दें, ब्रेक बराबर दबाए रखना है इस तरीके से। जब आगे भगाएँगे तो ब्रेक हल्का आपको दबाए रखना है। देखिए ख़त्म हो गया अब। अब ये आवाज़ ख़त्म हो गई है, थोड़ी बहुत रह गई। तो इसी तरीके से हम ब्रेक यूज़ करेंगे तो ये ख़त्म हो जाएगी। अब प्रॉपर तरीके से ख़त्म करने के लिए आपको चक्का खोल के ब्रेक ड्रम क्लीन करना होगा और ब्रेक शू में स्रेस पेपर मारना होगा। तो देखिए गाइस इसके अंदर जो है कितना ज़्यादा धूल है। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा ये धूल आ जाता है जो कि इस ब्रेक शू से जो है फिसलने लगता है। काफ़ी चिकना हो गया ये देखिए। इसमें थोड़ा-सा जो है लोहे का मेटल या क्या होता है पता नहीं कि ओरिजिनल ब्रेक शू में लेदर हल्का नहीं होता। इसका बहुत ज़्यादा हार्ड लेदर होता है, ठीक है? तो आप चाहे तो इसका ब्रेक शू को चेंज कर सकते हैं। ब्रेक शू चेंज अगर कर देंगे किसी दूसरे ब्रांड का लगा देंगे एएसके वगैरह या फिर एमके आई मैक्स का, तो ये आवाज़ कुछ दिन के लिए बंद हो जाएगी, लेकिन वो भी हो सकता है कि आवाज़ करने लगे। तो बेहतर ये होगा कि ब्रेक शू अगर सही है तो इसे खोल कर आप सिर्फ क्लीन कर दें, क्योंकि ये देखिए अंदर भी काफ़ी ज़्यादा धूल है। ये देखिए अंदर में काफ़ी ज़्यादा ये धूल है ना? तो यही धूल जो है इस और ये भी देखिए जो ड्राम है कितनी ज़्यादा चिकनाहट हो गई, बहुत ज़्यादा चिकनाहट हो गई है, बहुत। तो इसे हमें क्लीन करना है, साफ़ करना है, हवा मार के इसका धूल जो है सभी निकाल देना है। इसके साथ ही सलेज पेपर हम मार देंगे इसमें। तो देखिए ड्राम जो है साफ़ हो गया। अब भी हम इसमें कपड़ा मारेंगे और ये ब्रेक शू वाले प्लेट को देख सकते हैं। वैसे मैं हर सर्विस पे जो है ये काम कराना चाहिए। चक्का खुलवा कर इसे साफ़ कराना चाहिए, कुछ ग्रीस वगैरह डलवाना चाहिए। सर्विसिंग अगर ये कराते रहते हैं तो इससे क्या होता है ड्राम भी बचता है, ड्राम घिसने से बचता है। इतनी ज़्यादा धूल अगर ब्रेक शू पर रहेगा आएगा तो ये जो ड्राम है ये जल्दी से घिसने लगेगा, ठीक है? तो इसलिए इसे हमें ग्रीसिंग कराना चाहिए समय-समय पर। इस तरीके से पेपर लगवाना चाहिए।
तो अब इसे हम चेक करने जा रहे हैं। तो ये बिल्कुल ठीक हो चुका है, ज़रा से भी कोई आवाज़ नहीं है भाई। तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर कर दीजिए और फॉलो कर लीजिए।